हाय फ्रेंड, मैं अंकित। अभी आप लोगों को बताने वाला हूँ ये महिंद्रा यूबो 475 डिया है। इसका ब्रेक आवाज़ कर रहा है और हाइड्रोलिक में भी प्रॉब्लम है, जो ऊपर उठाने में प्रॉब्लम करती है। और इसका ब्रेक भी स्मूथली नहीं पकड़ रहा है और ब्रेक मारने के बाद कटाकट की आवाज़ मारती है। एक ब्रेक स्लो है, एक ब्रेक सही है। इसको हम खोल के सर्विस करने वाले हैं, पेट्रोल से धो के इसमें फिर नया ऑयल इसमें डालने वाले हैं। इसमें महिंद्रा का जेन्युइन ऑयल डालेंगे। इसका व्हील को पहले बाहर निकाल लेते हैं, पिछले वाले रिम को। मडगार्ड को भी मैंने उतार लिया है। इसके बाद ये हाउजिंग को उतारेंगे। 15 नंबर का सारे बोल्ट को खोल के ये हाउजिंग आसानी से बाहर निकल जाएगा। इसको खोल के बाहर निकालते हैं, फिर आप लोगों को दिखाते हैं। अगर आप लोग मेरे चैनल पर पहली बार हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। ये मैंने हाउजिंग को उतार लिया है। ब्रेक व्रेक साफ़ करके फिर इसको फिट करेंगे। ये इसका ब्रेक प्लेट है, जिसको मैंने पेट्रोल से अच्छी तरह वॉश करके मैं फिट कर रहा हूँ। पेट्रोल से अच्छी तरह वॉश करने के बाद इसमें डस्ट वस्ट नहीं रहता है, आवाज़ नहीं मारेगा, नहीं तो कटाकट मारते रहता है। ये प्रेशर प्लेट के बगल में लगता है, जो एक ऊपर एक नीचे रहता है। सेंटर में करके लगाने के बाद इसको हम टाइट करेंगे। इसके बाद 17 नंबर का 4 बोल्ट टाइट करेंगे। एक पिन में फंसता है, यहाँ पे ये पिन में एक प्लेट फंस जाता है, एक होल। इसके बाद 4 बोल्ट रहेगा। ये इसको मैंने अच्छी तरह से टाइट कर दिया है, वॉश करके साफ़ करके। इसके बाद इसको हम फिट करेंगे। सिलिकॉन ट्यूब लगा के इसको हम टाइट कर देंगे। ये इसका प्लेनेट गियर का शाफ्ट है, जिसमें ब्रेक फंसता है क्रोम से। ये शाफ्ट को लगा देते हैं। ये शाफ्ट फिट हो चुका है।